नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लोका एजुकेशन के यूट्यूब चैनल में। 1 नवंबर को होगा कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट। किसकी खबर है आइए देखते हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने कंप्यूटर सहायक परीक्षा 2019 के कंप्यूटर टाइप टेस्ट का कार्यक्रम जारी कर दिया है। इसमें 151 अभ्यर्थी हिंदी टाइपिंग के लिए सफल हुए थे और इनको कहाँ जाना है। 1 नवंबर को शंभुनाथ इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एवं टेक्नोलॉजी जलवा में इनको जाकर के अपना टाइपिंग टेस्ट देना है। प्रथम सत्र में सुबह 10 से 12 बजे तक 76 अभ्यर्थी का टेस्ट लिया जाएगा और द्वितीय सत्र में दोपहर 2 से 4 बजे तक 75 अभ्यर्थियों का टेस्ट लिया जाएगा। अभ्यर्थियों को कुर्तीदेव 010 फॉन्ट में टेस्ट देना होगा। आयोग ने कंप्यूटर सहायक की 13 पदों की भर्ती निकाली थी। उक्त परीक्षा लखनऊ व प्रयागराज में 23 अगस्त को आयोजित हुई थी। परीक्षा में 8,595 अभ्यर्थी शामिल हुए थे, जबकि द्वितीय चरण में होने वाले कंप्यूटर आधारित हिंदी टाइपिंग टेस्ट में 151 अभ्यर्थी सम्मिलित होंगे। और इसका पूरा ब्यौरा इसकी वेबसाइट है जो लोक सेवा आयोग की uppsc.up.nic.in उस पर दिया गया है। वहाँ से आप एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभ्यर्थियों को दस्तावेज 27 अक्टूबर को सत्यापित कराए जाएंगे। आयोग ने समीक्षा अधिकारी व सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा 17 के तहत 809 पदों की भर्ती निकाली थी। इसमें 663 अभ्यर्थियों का चयन हुआ था। तो ये खबर थी। 1 नवंबर को होगा कंप्यूटर का टाइपिंग टेस्ट। जो इसमें ओ लेवल का सर्टिफिकेट मांगा हुआ था, जो लोग ओ लेवल या उसका समकक्ष डिग्री थी वो लोग इस परीक्षा को दिए थे। उसका टाइपिंग टेस्ट 1 नवंबर 2020 को होना है। थैंक यू।